أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. سب سے پہلے آیت پاک کا ترجمہ دیکھیے. اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو, یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذا جب تداینتم بدینن, جب تم قرض کا معاملہ کرو ایک دوسرے کے ساتھ, الی اجل مسمن, ایک متعین مدت تک, تو فاکتبوہ, تم اس معاملے کو لکھ لو, وَلْيَكْتُبْ, اور چاہیے کہ لکھے اس معاملے کو, بَيْنَكُمْ, جو تمہارے درمیان ہو رہا ہے, كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ, لکھنے والا انصاف کے ساتھ, وَلَا يَأْبَ, اور نہ انکار کرے, كَاتِبٌ, لکھنے والا, اَنْ يَكْتُبَ, لکھنے سے, كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ, جیسا کہ اللہ نے اس کو سکھلایا ہے, فلیکتب, اس کو چاہیے کہ وہ لکھے. دیکھیے اس آیت پاک میں, قرآن پاک کی یہ سب سے بڑی آیت ہے, پورے قرآن پاک میں اس سے بڑی کوئی آیت نہیں. اللہ رب العزت نے ایک اہم معاملے کے مسئلے کو بیان کیا ہے. انسانی معاشرے کے اندر جس کی ضرورت ایک دوسرے کو پڑتی ہی رہتی ہے وہ معاملہ ہے. آج کے دور میں اس کو معاہدے کا لفظ دیا جاتا ہے, لیکن شرعی اعتبار سے ایک معاملہ ہوتا ہے. کیا معاملہ؟ قرض کا. جس معاملے کی طرف اللہ رب العزت نے اس نے توجہ دلائی ہے وہ ایک اہم ترین معاملہ ہے قرض کا. چاہے وہ پیسے کا لین دین قرض کے اعتبار سے ہو کہ ہم نے آپ سے کوئی قرض لے لیا, یا وہ قرض خرید و فروخت کی شکل میں ہو کہ ہم نے آپ کو کوئی چیز دی اور آپ نے رقم نہ دے کر کچھ معاملے کے لیے وقت لے لیا, یہ بھی قرض ہے. یعنی جتنے معاملے قرض کے ہیں وہ سارے کے سارے معاملات اس آیت پاک کے اندر شامل ہیں. آج کا زمانہ تو ایسا ہے کہ آپ سب جانتے ہیں پوری دنیا میں لکھنے کا ایک ماحول ہے, ایک معاشرہ ہے, بلکہ اگر یہ کہہ لیا جائے کہ آج انسان کی زبان
वो तहरीर बन गई है तो गलत नहीं होगा। लेकिन अगर आप आज से 1400 साल पहले पीछे मुड़कर देखें तो लिखने लिखाने का या किसी भी किस्म का मामला जो होता था, चाहे वो लेन देन हो या किसी भी किस्म का मामला हो, लोगों के अंदर लिखने लिखाने का कोई माहौल नहीं था। पूरा मामला सिर्फ और सिर्फ जबानी हुआ करता था। और कोई दस्तूर ही नहीं था दस्तावेज बनाने का और इस किस्म के लिख कर महफूज करने का, सारा मामला जबानी हुआ करता था। सबसे पहले कुरान पाक ने इसकी तरफ तवज्जो दिलाई, खास तौर पर यह मामला जहां पर मसला कर्ज का हो, चाहे वो पैसे के एतबार से हो या खरीदो फरोख्त के एतबार से, सबसे पहले तवज्जो कुरान पाक ने लिखने लिखाने की तरफ दिलाई कि दस्तावेज बनाओ इसको। क्यों? क्योंकि अगर दस्तावेज बन गई, लिखने लिखाने का मामला हुआ, तो फिर इनकार की सूरत में या कोई दूसरी शक्ल पैदा हो जाए जो निजा और झगड़ा होता है, अगर लिखा हुआ है तो फिर वो इनकार नहीं कर सकता। और भूल चूक का भी मसला हो सकता है, दिमाग है, अगर लिखा हुआ है तो उस भूल चूक से भी बचेगा। इसकी तरफ खास तवज्जो दिलाई कुरान पाक ने। अल्लाह फरमाता है, ईमान वालों, जब तुम किसी मामले को करो कर्ज के तौर पर, चाहे वो कैसा भी मामला हो, तो तुम उसको लिख लो। इस आयत पाक के अंदर पहला उसूल क्या बनाया गया, क्या बताया गया? आपस में होने वाले मामले को लिखो, दस्तावेज बनाओ उसके, पहले तवज्जो इसकी तरफ दिलाई गई। इससे क्या होगा? फायदा ये होगा, भूल चूक या इनकार की सूरत में वो लिखी हुई तहरीर क्या होगी, काम आएगी आपके। दूसरी तवज्जो और दूसरा इशारा इस आयत पाक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह दिया कि अगर आप किसी के साथ कर्ज का मामला कर रहे हैं तो लिखने के साथ उसके अंदर एक बात और ध्यान रखिए कि उस मामले को एक मुतय्यन मुद्दत तक के लिए कीजिए। अगर किसी से कर्ज ले रहे हैं तो उसकी मुद्दत मुतय्यन कीजिए, बिला मुद्दत के तायुन के न कर्ज लेना जायज़ है और न कर्ज देना जायज़ है। लेने वाला भी गुनहगार होगा, देने वाला भी गुनहगार होगा, बिला मुद्दत मुतय्यन किए हुए। हजरत फुकार रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते हैं कि वक्त का मुतय्यन करना, मुद्दत का मुतय्यन करना, ये तो ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ उसके अंदर इस बात का भी ख्याल रखा जाए कि वो वक्त और जो मुद्दत मुतय्यन की जाए मुबहम ना रहे, बिल्कुल साफ साफ हो। जैसे इस महीने की इस तारीख तक मैं ये रकम आपको वापस लौटा दूंगा, समझ में आ रही नहीं आ रही बात? ये नहीं कि मुद्दत मुबाम हो गई, खेती कटेगी तो दे दूंगा आपको, गर्मी का मौसम खत्म होगा तो दे दूंगा, कहीं गर्मी का मौसम दो महीना बढ़ गया तो, बारिश खत्म होगी तो दे दूंगा, बारिश दो ही महीना हुई तो, वो सोच रहा है चार महीना होगी, क्या होगा इससे, कितने फसाद लड़ाई और झगड़े का खौफ। इसलिए फुकहा फरमाते हैं, सबसे पहली चीज कर्ज वाले मामले में कुरान ये कह रहा है कि लिखो, और लिखने के साथ क्या, इला अजली मुसम्मा, एक मुकर्रर वक्त होना चाहिए कर्ज लेने के अंदर, वक्त का तायुन होना चाहिए। और साथ साथ फुकहा ने ये लगाया कि वक्त का तायुन भी ऐसा कि तारीख और महीना मुतय्यन हो, ताकि और ज्यादा वजाहत इसके अंदर हो जाए, झगड़ा वगैरह ना हो। समझ में आई ना बात? ये दूसरे उसूल की तरफ इसके अंदर इशारा फरमाया, इला अजलिम मुसम्मन। समझ में आ गई बात? अब तीसरी बात देखिए, क्योंकि मैंने बतलाया आपको जमाना लिखने लिखाने का नहीं था, इसलिए लिखने वाले भी अगर मिलते थे तो वो चंदे ही, और आज भी अब तो तालीमी दौर कहा जाता है इसको, बहुत ज़्यादा तालीम के ऊपर कोशिश हो रही। लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर दुनियावी एतबार से सर्वे कराया जाए तो आज भी लिखने वाले अफराद कम हैं, मामले में लिखने वाले अफराद कम हैं, लिसानी मामला करने वाले अफराद ज़्यादा हैं आज के दौर में भी, जबकि आज लिखने लिखाने का बहुत माहौल हो गया। ये तो बहुत पुरानी बात है, समझना, जब तवज्जो दिलाई जी जा रही है उसकी तरफ।
ये तो कानूनी उसूल है कुरान का, क़यामत तक चलेगा, उसका इनकार नहीं, लेकिन ख़ास तौर पर जिस माहौल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस चीज़ की तालीम दे रहा है, मैं उस माहौल की बात कर रहा हूँ। लेकिन हो सकता है कि भाई आम लिखने लिखाने का माहौल नहीं था, कातिब गड़बड़ कर दे लिखने वाला, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आगे काकी कातिब को तंबीह फरमाई, वल यक्तुब बैनकुम कातिबुम बिल अदल, ये देख लिखने वाला इंसाफ के साथ लिखे, ऐसा ना हो कि किसी का नुकसान कर दे और किसी का नफा कर दे। समझ में आ रही ना बात? इसमें एक उसूल ये बतला दिया कि कातिब जो होना चाहिए वो गैर जानिबदार रखिए आप, ना वो उसका आदमी हो ना उसका आदमी हो, तो फायदा क्या होगा इससे कि ना वो आपके सपोर्ट में लिखेगा ना उसके सपोर्ट में लिखेगा, जो आप कहेंगे वही लिखेगा। ये इसके अंदर इशारा किया जा रहा है कि गैर जानिबदार आदिल कातिब को रखकर मामले को लिखवाइए, अगर आप लिखना नहीं जानते तो। समझ में आ रही ना बात? जी हाँ, वरना क्या हो, कभी कातिब जो है किसी की तरफ जानिबदार बन गया और थोड़े से अपनी दुनियावी नफे के लिए हमेशा का नुकसान कर बैठेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसके अंदर कातिब को भी तंबीह फरमाई, वलयक्तुब बैनकुम कातिबुम बिल अदल, और चाहिए कि लिखे तुम्हारे दरमियान इस मामले को एक ऐसा लिखने वाला जो इंसाफ के साथ लिखे मामले को। वला याब कातिबुन, अब एक और इसकी तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वजाहत फरमाई, और अल्लाह फरमाता है और न इनकार करने वाला लिखने वाला न इनकार करे लिखने से, जो अल्लाह ने उसको हुनर दिया है चाहिए कि उस हुनर को, अल्लाह की दी हुई इस नेमत को इस्तेमाल करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसके अंदर कातिब को थोड़ी सी और तंबीह फरमाई कि भाई ठीक है तुम्हारा मामला है, तुम जानो मैं क्यों लिखूं। अल्लाह फरमाता है ये तुमको मैंने जो लिखने का हुनर दिया है ना, ये मेरा मेरी क्या है, नेमत है। ये लिखने के हुनर जब मेरी नेमत है तो इस नेमत की नाशुक्री होगी अगर इनकार करोगे तुम लिखने को। ये और बात है, तुमको अगर अपने लिखने की उजरत चाहिए उजरत ले लीजिए, शरीयत उससे मना नहीं करती है। मुआवजा चाहिए मुआवजा आप ले लीजिए, आगे वो उसूल आ रहा है। लेकिन लिखने का इनकार बिल्कुल लिया कि मैं नहीं लिखूंगा, ये मेरी दी हुई नेमत की नाशुक्री है। और अल्लाह फरमाता है लइन शकरतुम लाजीदन्नकुम, कुरान में है ना दूसरी जगह, अगर मेरी दी हुई नेमतों का तुम शुक्रिया अदा करोगे तो लाजीदन्नकुम उसके अंदर और इजाफा कर दूंगा और बढ़ा दूंगा। वलइन कफरतुम, और अगर नाशुक्री की ओर करोगे दी हुई नेमत की, तो इन आदाबी लशदीद, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। मखमल पर चलने वालों को मैंने नंगे पैर चला दिया, एक एक वक्त में कई कई खाने जिनके दस्तरखानों पर हुआ करते थे, लेकिन जब उन्होंने नेमत की नाकदरी की और नाशुक्री की तो हुआ क्या कि एक वक्त ऐसा भी आया कि उनके घर में दस्तरखान ही नहीं बिछा खाने के वक्त, कुछ है ही नहीं तो बिछेगा क्या। तो अल्लाह फरमाता है मेरी गिरफ्त बड़ी सख्त है, इसलिए नेमत की नाशुक्री नहीं होनी चाहिए। लेकिन आज तो हम में की मेरा ख्याल है कि अक्सरियत नाशुक्री करती है। भाई आप, हम और आप यहाँ बैठे भी हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी बड़ी नेमत दिया था कि हमारे ऊपर पंखा चल रहा है नहीं नेमत। आप चले जाइए बहुत वो झोपड़ों में चले जाइए, उनके घर में घर ही इतने छोटे कि वहां पंखा ही नहीं लगा सकते, कितनी बड़ी नेमत है ये। हमारे सर के ऊपर छत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया, उसमें रोशनी का इंतजाम कर दिया, बटन दबाया रोशनी जल रही है, हम सब सारी चीजें देख रहे हैं। लेकिन बहुत सारे घर आपको ऐसे मिलेंगे जहां चिराग जल रहे हैं, बहुत सारे ऐसे मिलेंगे जहां चिराग भी नहीं है। तो ये अल्लाह की छोटी छोटी नेमतें जो हमारी समझ में नहीं आई आती, लेकिन ये बहुत बड़ी बड़ी नेमतें हैं। नेमत की नाशुक्री पर अल्लाह रब्बुल इज्जत कभी कभी अपनी गिरफ्त करता है और नेमत को छीन लेता है। यहाँ पर इशारा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये फरमाया कि देखो ये जो लिखने का हुनर मैंने दिया ये मेरी नेमत है, अगर तुम्हें लिखना आता है तो उजरत ले लो, लेकिन लिखने का इनकार ना करो। वलयक्तुब बैनकुम कातिबुम बिलादल वला याबा कातिबुन, और कातिब लिखने वाला इनकार ना करे, कमा अल्लमहुल्लाह, जैसा कि अल्लाह ने उसको हुनर दिया तो फलयक्तुब, उसको चाहिए कि लिख दे।
ये एक मामला। अब ये मसला है, चलो दो लोग मामला कर रहे हैं, हम और आप किसी चीज के मामले में लेन देन कर रहे हैं, किसकी जिम्मेदारी लिखवाने की है ना, ये भी तो बात है, लिखवाए कौन? अल्लाह ये फरमाता है वला वल युमलिल, और चाहिए कि इमला करवाए, इमला कहते हैं लिखने को, और चाहिए कि लिखवाए अल्लदी अलैहिल हक, वो शख्स जिस पर हक है। हक किस पर है? हमने और आपने मामला किया उधार का लेन देन का, मैंने कोई चीज आपको दी और आपने ली उधार, तो हक ये है कि आप लिखवाएं, आप हकदार हैं, आपके ऊपर हक है ना मेरा, क्यों? क्योंकि मामले के फरीकाफ हैं। अगर आप लिखवाएंगे तो गोया कि आपकी तरफ से ये इकरारनामा हो गया कि साहब मैंने आपसे इतने रुपए इतने दिनों के लिए लिए हैं, इतने दिनों के बाद वापस कर दूंगा, ये आपकी तरफ से इकरार होगा। समझ में? मैंने कोई चीज बेची, आपने खरीदी, कर्जा आपने कहा कीमत बाद में दूंगा, तो अब लिखवाने की जिम्मेदारी आप पर है, इस मामले को हक आप पर है देने का, समझ में आ रहा है, बकाया आपके ऊपर है। अब तो बात समझ में आ गई होगी। तो ये जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिसके जिम्मे बाकी है वो पैसा वो लिखवाए, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसकी भी वजाहत फरमा दी। और आगे फरमाया वलियत्तकिल्लाह रब्बा, और चाहिए कि डरे उस अल्लाह से जो उसका परवरदिगार है, कोई कमी बेशी ना करे इसके अंदर, साहिब हक लिखवाने के अंदर, वरना पता चला वो जिससे लिया है उसको तो बेचारे को कुछ आता जाता नहीं है, वो जाहिल है, अंगूठा छाप है, लिया है कुछ और लिखवा दिया कुछ। तो अल्लाह फरमाता है और अल्लाह का डर और खौफ ध्यान के अंदर रहे, गड़बड़ ना करे लिखाने के अंदर। वला यबखस मिनहु शैया, और जो मामला हुआ है उसके अंदर किसी किस्म की कोई कमी बेशी ना करे, वला यबखस और ना कमी करे मिनहु उस मामले में शैयन थोड़ा रत्ती बराबर भी। अगर मामला आपकी कीमत आपको देना है दो रुपए पांच पैसे, तो ये पांच पैसे को खत्म मत कीजिए, पूरा लिखिए दो रुपए पांच पैसे, किसी किस्म की भी कमी मत कीजिए उसके अंदर, वरना खयानत होगी फिर। समझ में आ रही ना बात? फइन काना अल्लज़ी अलैहि लाक्कु सफीहा, अब आगे का तर्जमा देखिए, अल्लाह फरमाता है फइन काना अल्लज़ी अलैहि लहक, बस अगर हो वो शख्स जिस पर हक निकल रहा है, जिसको देना है जिसको लिखवाना है, सफीहन बेवकूफ, औ ज़ईफन या कमजोर, औ ला यस्ततीउ अन युमिल, या वो लिखवाने की कुदरत नहीं रखता, तो अल्लाह फरमाता है फल युमलिल वलीहु, तो अब जो है इसकी जानिब से लिखवाए वो शख्स जो इसका वली है। क्या मतलब? देखिए कभी कभी जिस पर हक निकलता है वो दिमागी तवाजुन उसका सही नहीं रहता, अब वो क्या लिखवाएगा? अब मैं उसको सादे लफ्ज में कहूं, बुरा मत मानिएगा, जैसे कहते ना स्क्रू कुछ ढीला है उसका, तो अब उसकी अकल काम नहीं कर रही है, तो क्या लिखवाएगा वो? एक तो ये हुआ, और दूसरा खफीफुल अक्ल, दिमागी तौर पर वो सही है लेकिन मामले को नहीं समझ पाता, ऐसा आदमी पागल नहीं कहलाता, कोई मामला होता अच्छा खासा है, दिमागी तवाज़ुन सब कुछ सही है लेकिन खफीफुल अक्ल है, यानी ऐसे किस्म के मामले में उसका दिमाग उलझ जाता है, अगर ऐसा दिमाग है। यह अल्लाह फरमाता है कमजोर है जैसे बच्चा, तो वो क्या लिखाएगा? यह फरमाता है लिखाने की ताकत नहीं रखता, गूंगा है, बोल ही नहीं पाएगा, तो लिखेगा क्या लिखने वाला? या ये कि लिखाने वाले की जबान दूसरी है, कातिब की जबान दूसरी, ये कुछ बोल रहा है कातिब कुछ समझ ही नहीं रहा, तो लिखेगा क्या? वो कुदरत नहीं रखता लिखवाने पर। तो अल्लाह ये फरमाता है कि अब उसका वली, वली कहते हैं जो जैसे बाप है भाई है, ऐसे वली बनते हैं लोग, बाप नहीं है तो उसके दर्जे में दूसरा आता है, फिर उसके नीचे दूसरा आता है, ये एक अलग तफसील है। तो जो वली हो या वली ना हो, तो अगर किसी को वकील बना दे कि भाई मेरी जानिब से ये मेरा मामला, ये भी वली के दर्जे में है, तो अब वो जिसके जिम्मे दिया ये काम वो उसका वली बन गया, तो अब ये शख्स लिखा दे, लेकिन आगे अल्लाह ने आगे कैद लगा दी बिलादल, वली भी इंसाफ का पूरा पूरा ख्याल रखे,
और वकील भी इंसाफ का पूरा ख्याल रखे, बिल्कुल खयानत ना होने पाए मामले को लिखने के अंदर। देखिए इस्लाम के निजाम को देखिए कितना साफ और कितना शफाफ है, कौन उंगली रख सकता है। कितनी बड़ी मुआशरे की तबाही भी आज हो रही है, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी तंबीह के साथ उस मुआशरे की इस्लाह इस आयत पाक के अंदर फरमाई है, समझ रहे ना आप। और कितना प्यारा निजाम, जगह जगह इंसाफ की तंबीह, तो लिखवाए उसका वली बिलाद ले इंसाफ के साथ, हो गया मामला लिख दिया गया। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ये फरमाता है कभी कभी लिखने के अंदर भी होता है झगड़ा, हो सकता है मुकर जाए कि साहब मैंने नहीं लिखवाया है, या ये दोनों में से कोई फरीक। तो अल्लाह फरमाता है वस्तशहीदू शहीदैन, और इस लिखवाने के बाद इस तहरीर के ऊपर दो गवाह बनाओ कि भाई ये हमारे दरमियान ये मामला हो रहा है, ये सब कुछ तफसील लगकर आप दो गवाह रहो और दस्तखत कर दे इसके ऊपर, अगर दस्तखत करने आती है तो, और नहीं आती है तो अंगूठा ही लगा दो, वो भी नहीं कर सकते तो गवाह रहो कभी काम आएगा। क्यों? झगड़े फसाद के वक्त, इनकार के वक्त अब ये गवाह काम आएंगे। इसीलिए हजरत फुकार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सिर्फ तहरीर ही हुज्जते शरई नहीं है, सिर्फ तहरीर हुज्जते शरई नहीं है। मिसाल के तौर पर किसी औरत ने, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, किसी औरत ने मामला अदालत में पेश किया कि साहब मेरे शौहर ने मुझे तलाक दिया, ये तहरीर। शौहर कहता साहब ये मेरी तहरीर ही नहीं, इनकार करता है शौहर, ये कह रहा ये तलाक दिया इन्होंने, ये इनकी तहरीर, ये कहता मैंने तलाक नहीं दिया, तलाक नहीं हुआ, तलाक नहीं हुआ। हाँ, औरत कोई गवाह दो पेश कर दे तब काजी सबूत पेश होने के बिना पर फैसला करेगा कि हाँ तलाक हो गया। तो तहरीर सिर्फ हुज्जते शरई हर जगह नहीं है, कहीं कहीं है तहरीर हुज्जते शरई, लेकिन हर जगह सिर्फ तहरीर हुज्जते शरई नहीं है बिना शरई गवाहों के। और आजकल तो उमूमी अदालतों के अंदर भी दुनिया के सिर्फ तहरीर काफ़ी नहीं होती किसी भी बहस के फैसले के लिए, बल्कि उसके ऊपर जबानी गवाह तलब किए जाते हैं। समझ में आ रही नहीं आ रही बात? देखिए बड़े बड़े अदालत में मुकदमे चलते हैं आजकल, एक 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 मामला है ना वो कस्ताब का, जो बलि का बकरा बना हुआ है, तो देखिए उसके अंदर कितनी सारी तहरीरें पुलिस वालों ने पेश की अपनी तरफ से, लेकिन क्या उसके अलावा जबानी गवाह कितने पेश किए गए? ये मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। तो दुनियावी अदालतों के अंदर सिर्फ और सिर्फ तहरीर काफ़ी नहीं रह गई है सिर्फ फसाद की बिना पर। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका भी इंतजाम फरमा दिया पहले ही कि लिखाओ, और लिखाने के बाद अभी कुछ शक्ल झगड़े की बाकी है तो अल्लाह फरमाता वस्तशीदू शहीदैन, और उस मामले के ऊपर गवाह बनाओ, मिर्रिजालिकुम, तुम अपने में से ही। अब इसके अंदर ये मिर्रिजालिकुम जो लगा हुआ है ना, इसके अंदर एक इशारा है गवाह कैसा हो। रिजालिकुम का लफ्ज लगाकर ये बतला दिया वो तुम में से हो, यानी काफिर ना हो, यहूदी ना हो, ईसाई ना हो, मजूसी ना हो, पारसी ना हो, बुद्धिस्ट ना हो, कम्युनिस्ट ना हो, मतलब यह है कि दुनिया का किसी और मजहब का मानने वाला गवाह ना हो। जब दो मामले मुसलमानों के आपस में हो तो गवाह भी मुसलमान को बनाओ, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये सब के सब खाइन है, कब फिर जाएं अपनी बात से, कुछ नहीं कहा जा सकता। ये तो आज हमारे अंदर भी भर गई है चीज, वरना अहले ईमान की सिफत नहीं है ये, इसको मोमिन कहा जाता है। मोमिन कभी झूठ नहीं बोलता और मोमिन कभी फिरेगा नहीं अपनी बात से, खयानत नहीं करेगा किसी मामले के अंदर, ये तो उनकी सिफत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये खाइन है, इसीलिए हजरत उमर रदी अल्लाह तआला की निगाह बड़ी होती थी इसके ऊपर। एक मरतबा हजरत अबू मूसा अशअरी या किसी और साहबी रसूल ने अपना मुंशिप कातिब एक ईसाई को बना दिया, हजरत उमर को पता चला तो उन्होंने लिखा, उनको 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 बरतरफ कर दिया उनके अहदे से, कहा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिसको खाइन करार दिया है तुम उसको मुंशिप समझ के अहदा देते हो, वो भी मुंशी का, किताबत का अहदा, तो इस मामले में बड़ा ख्याल रखते थे। तो यहाँ पर यह बतलाया कि गवाह जो हों वो दोनों मुसलमान हों,
अब आगे और थोड़ी गवाहों की सिफत बयान की। फ़इल्लम यकूना रजुलैन, यानी दो मर्द होना चाहिए गवाहों के लिए। फ़इल्लम यकूना रजुलैन, पस अगर दो मर्द ना मिले तो फ़रजुलू व मरातान, एक मर्द और दो औरत। अगर सिर्फ एक मर्द गवाही के लिए काफी नहीं है, सिर्फ दो औरतें हैं काफी नहीं है गवाही किसी मामले में। अगर सिर्फ एक मर्द लाकर गवाही दिलवाता है काफी नहीं है, दो मर्द होना चाहिए। और अगर एक मर्द है तो दो औरतें होनी चाहिए उसकी उसके साथ में। सिर्फ दो औरतों की गवाही भी काफी नहीं है। हाँ, किसी मामले में कहीं कहीं कबूल कर लिया गया, उमूमन नहीं कबूल किया गया। ये उसूल है गवाहों के, वो भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बतलाया साहब साहब। फ़इल्लम यकूना रजुलैन, बस अगर न मिले दो आदमी तो एक मर्द व मरातान और दो औरतें। मिम्मन तरदौना मिन अश्शुहदा, उन गवाहों में से जिनको तुम पसंद करते हो। एक और बात इसके अंदर बतलाई, गवाह आदिल होना चाहिए, फासिक नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से गवाह जो है, रिजाल का लफ्ज लगा हुआ, रिजाल का लफ्ज अरबी ग्रामर के एतबार से इस्तेमाल होता है बड़ों पर, बालिग जो है उनके ऊपर, बच्चों पर रिजाल का लफ्ज नहीं इस्तेमाल होता। इससे पता क्या चला कि गवाही के अंदर बच्चा भी काफी नहीं है। समझ में आई ना बात। और इसी तरीके से गवाह के अंदर ये भी शर्तें हैं कि उसकी अकल वगैरह सही सलामत है। पागल, मजनू, दीवाना, इन लोगों को जो है गवाह बनाना दुरुस्त नहीं है। ये सब गवाहों की शरायत है। क्यों ये कि अंतजिल्ल इहदाहुमा फतुज़क्किर इहदाहुमल उखरा, दो गवाह इसलिए कि अगर भूल जाए उनमें का एक, अंतजिल्ला अगर लगदिश खा जाए उनमें का एक, तो फतुज़क्किरा तो याद दिला दे इहदाहुमल उखरा उनमें का दूसरा। इसलिए दो गवाहों की गवाही चढ़ते हैं। समझ में, हो सकता है कि मामला 15 साल पुराना हो गया, जिस वक्त गवाह बनाया गया था उस वक्त तो अच्छा खासा था, 15 साल के बाद उसका दिमागी तवाज़ुन खराब हो गया, तो अब दूसरा उसकी जगह काम आ सकता है। समझ में आई बात। या ये कि 15 साल होने के बाद इसके दिमाग से निकल गई बात, दूसरे ने याद दिला रही है, हुआ था ना उस वक्त मामला, हाँ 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 याद आ गया, ये भी हो सकता है। इसलिए दो गवाहों की शर्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्यों रखी, वो उसकी वजह बतलाई। अब देखिए, गवाह जो इनकार कर देते हैं ना, मैं नहीं बनता गवाह, आज बहुत ज्यादा होता है, आदमी ऐनी शाहिद होता है किसी मामले का लेकिन गवाही का इनकार करता है, क्यों? उसके पीछे भी एक बहुत बड़ी वजह होती है। उस वजह को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खता फरमाया है कि कोई गवाह गवाही देने से ना इनकार करे। क्यों इनकार करता है, उस पर आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो लगाई है, पाबंदी लगाई है। उसकी वजाहत इंशाअल्लाह कल आपके सामने की जाएगी। दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें कुरान पाक की सही समझ नसीब फरमाए और कमा का उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व शफीअना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين